भाइयों, आज 4 फरवरी आप सब देख सकते हैं। बारिश हो रही, माल बिक नहीं रहा है। ये देखिए बारिश हो रही है। ये देखिए टमाटर पे भीड़, 4-5 आदमी आए हुए हैं। टमाटर का रेट 500 रुपये है। ज़्यादा बारिश हो रही है इसीलिए कस्टमर नहीं आए हुए हैं। आप सब देख सकते हैं मंडी बिल्कुल खाली है।